अगर आप लोगों को भी नज़ला, जुकाम, खांसी, मौसम चेंज होने की वजह से क्या होता है, ठंड से गर्म आती है, गर्म से ठंड होता है, तो नज़ला, जुकाम, खांसी की समस्या होती है। काफ़ी सारे लोगों के समस्या देखने को मिलती है नज़ला, जुकाम, खांसी की। उसको आप ठीक करना चाहते हैं तो कोई भी कोल्ड टैबलेट मेडिकल स्टोर से लाके उसका यूज़ कर सकते हैं। और कोई भी दवा का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। बिना डॉक्टर की सलाह से कोई भी दवा का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप इस दवा का इस्तेमाल करेंगे तो आपको एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम करना है। एडल्ट के लिए, 18 साल के ऊपर के लिए टैबलेट का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं। इसको लेने के बाद नींद आएगी, चक्कर, सुस्ती, घबराहट, बेचैनी, ऐसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। कोई भी दवा का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।